الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام حاضرین مجلس سامعین محترم نوجوان دوستوں اور بزرگوں پچھلے ہفتے ہماری جو بات ہے وہ یہاں تک پہنچی تھی کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح ہو گیا اور اس کے بعد جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ سے 6 اولاد ہوئی، 4 بیٹیاں 2 بیٹے۔ ویسے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، ایک بیٹے تھے جن کا نام تھا ابراہیم، وہ ایک باندی تھی ماریا قبطیہ، اللہ کے نبی نے ان سے نکاح کیا تھا، تو ماریا قبطیہ کی بطن سے حضرت ابراہیم پیدا ہوئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یہ پہلا نکاح ہے یہ بڑا ہی برکت والا رہا اور بڑی ہی برکتیں لے کر آیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کی وہ نمایاں خدمات انجام دی جس کو تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی، بھلا نہیں سکتی۔ حضرت خدیجہ نے اپنے مال سے اور اپنی جان سے اسلام کو سینچا اور اپنا تمام کا تمام مال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دین پر خرچ کر دیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں لا کر رکھ دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں حضرت خدیجہ ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر جب 40 کے قریب آ گئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں بشارتیں ہونے لگیں، کیونکہ نبوت کے ملنے سے پہلے خواب آتے ہیں، سچے خواب آتے ہیں، کیونکہ وہ خواب، نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ بھی وحی ہوتا ہے، نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ بھی وحی ہوتا ہے، تو نبوت سے پہلے کچھ بشارتیں ملتی ہیں اور لگ بھگ یہ معاملہ تمام نبیوں کے ساتھ ہے، نبوت کے باقاعدہ ملنے سے پہلے انہیں اچھے اور بہترین خواب آتے ہیں، وہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ اب ان کو نبوت ملنے والی ہے۔ حضرت عیسیٰ کو بھی اسی طرح کے خواب آئے، حضرت یوسف کو بھی اسی طرح کے خواب آئے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اس طرح کے خواب آئے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب آنے لگے، بشارتیں آنے لگیں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ المکرمہ سے کچھ میل کی دوری پر ایک غار ہے جس کو غار حرا کہتے ہیں، مکہ المکرمہ سے تقریباً 8-10 کلومیٹر کے اندر ہی اندر ہے وہ غار، اور پہاڑ کی اونچائی پر، بلندی پر ہے، زمین سے کافی اونچا پہاڑ ہے اور اس پہاڑ کے اندر ایک غار ہے، غار بولتے ہیں گڑھے کو، تو اس غار کے اندر آپ جاتے، تنہا بیٹھ جاتے اور اللہ کو یاد کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کی جو یاد ہے اس میں سکون ہونا چاہیے، اطمینان ہونا چاہیے کہ جب انسان اللہ کو یاد کرے تو اتنا مگن ہو جائے کہ بس وہ ہو اور اس کا اللہ ہو، وہ ہو اور اس کا اللہ ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلوت کو اختیار کرتے، تنہائی کو اختیار کرتے، مکہ المکرمہ سے چند کلومیٹر کی دوری پر جو غار تھا آپ اس غار میں جا کر بیٹھتے اور اللہ کو یاد کرتے، اور کئی کئی دن تک آپ وہاں اللہ کا ذکر کرتے۔ آپ توشہ سفر، کھانے پینے کی اشیاء، کھانے پینے کی چیزیں لے کر جاتے، جو سوکھی چیزیں ہوا کرتی ہوں گی اس دور میں،
और जब खाने पीने का सामान खत्म हो जाता तो नबी अलैहिस्सलाम घर वापस तशरीफ लाते, फिर खाने पीने का इंतजाम करते, बाल बच्चों के हाल खैर खबर लेते, फिर आप गार में चले जाते और अल्लाह को याद करते, अल्लाह को याद करते। कभी ऐसा भी होता कि आप गए और कई कई दिन गुजर गए, हजरत खदीजा को ख्याल आता कि खाना खत्म हो गया होगा, तोशा सफर खत्म हो गया होगा, तो हजरत खदीजा तोशा तैयार करके, खाने पीने की चीजें तैयार करके और खुद गार पर पहुंच जाती, अल्लाह के नबी के सामने वो चीजें पेश कर दिया करती थी। ये हजरत खदीजा की अल्लाह के नबी से मोहब्बत और ताल्लुक था। इसी तरीके से आप रोजाना गार में तन्हाई में अल्लाह को याद करते थे। अचानक एक दिन एक फरिश्ता नमूदार हुआ और उसने आकर नबी अलैहिस्सलाम से ये कहा, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। अब क्योंकि अचानक कोई चीज सामने आई, अचानक कोई फरिश्ता नमूदार हुआ और उसने बात कही, और नबी अलैहिस्सलाम क्योंकि पढ़े हुए भी नहीं थे तो अल्लाह के नबी ने क्या जवाब दिया, मा अना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं, मा अना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। फिर उस फरिश्ते ने क्या किया, अल्लाह के नबी को जोर से भींचा, अल्लाह के नबी को जोर से भींचा और फिर दोबारा ये कहा, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। तो अल्लाह के नबी ने वही दोबारा जवाब दिया, मा अना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। तो उस फरिश्ते ने, हजरत जिब्रील अमीन ने अपने सीने से लगाया और आपको जोर से भींचा, जोर से भींचा, हत्ता कि नबी अलैहिस्सलाम खुद अपना वाकया बयान करते हैं, इतनी जोर से भींचा कि मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ हुई, मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ हुई, इतनी जोर से भींचा। और तीसरी मरतबा फरिश्ते ने कहा, इकरा, पढ़िए। तो फिर जब तीसरी मरतबा कहा तो मैंने जो कलिमात फरिश्ते ने अदा किए, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम। तो ये अल्फाज जब नकल किए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज को अदा किया, और जैसे ही नबी अलैहिस्सलाम ने इन अल्फाज को अदा किया वैसे ही आप क्या हैं, वक्त के नबी बन चुके थे, इमामुल अंबिया बन चुके थे। और वो नबी जिस नबी का इंतजार हो रहा था, वो नबी कि जिस नबी के आने की बशारत हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी ने दी थी, वो नबी जिसके दुनिया में आने की बशारत हर नबी ने दी थी, और वो नबी कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इस कायनात इंसानी को सजाया है, तो उस वो नबी इस कायनात इंसानी में आ चुके थे और उनको बाकायदा नबूवत दी जा चुकी थी। अब नबी अलैहिस्सलाम पर ये जब आयात नाजिल हुई और ये अचानक जो मामला पेश आया, एक फरिश्ते का नमूदार होना और फिर कुरान का बोझ इतना ज्यादा होता है, तो इतना ज्यादा बोझ कि नबी अलैहिस्सलाम बतकाले बशरियत आप पर एक खौफ तारी हो गया, आप पर कपकपी तारी हो गई। आप अलैहिस्सलाम वापस घर तशरीफ ले गए और हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास गए और ये कहा, जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझको चादर उड़ाइए, मुझको चादर उड़ाइए, कंबल उड़ाइए। ये पूरा वाकया बुखारी शरीफ के अंदर तफसील के साथ मौजूद है। हजरत खदीजा के पास अल्लाह के नबी गए और ये कहा, जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझको कंबल उड़ाइए। आप पर कपकपी तारी थी, आपको सर्दी लग रही थी खौफ की वजह से, क्योंकि एक नई चीज सामने आई थी, क्योंकि आप तो बशर ही तो थे, अब बहुत सारी चीजें जो बतकाला बशरियत होती वो चीज होती है, जैसा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने जब उन जादूगरों ने अपनी यानी अपने जादू से उनको अजदहे मैदान में भर दिए थे, सांपों से मैदान को भर दिया था, तो हजरत मूसा भी चौंक गए थे, एकदम से डर गए थे, लेकिन अल्लाह ने कहा डरो नहीं, तुम भी अपनी लाठी क्या है मैदान में डालो, तो वो भी क्या है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपने आसा को मैदान में डाला तो वो इतना बड़ा अजदहा बन गया कि उसने तमाम सांपों को अजदहों को वो खा गया। तो बतकाले बशरियत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी क्या डर गए थे अचानक इतने सारे सांपों को देखकर। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस घर तशरीफ ले गए, हजरत खदीजा से पूरा वाकया आपने बयान किया कि इस तरीके से ये मामला पेश आया है हजरत खदीजा, और आप ये कह रहे हैं कि भाई मैं हलाक हो जाऊंगा और इस तरीके से आप पर एक खौफ तारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन कलिमात को सुनकर, क्योंकि बीवी भी हजरत खदीजा थी और मक्के की एक बहादुर, एक शरीफ, एक ताहिरा औरत, उन्होंने कहा कि आप घबराइए नहीं, आप घबराइए नहीं, आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा,
आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा, क्योंकि आप मेहमानों का इकराम करते हैं, आप रिश्ते नातों को निभाते हैं, आप गरीबों की मदद करते हैं, आप बेवाओं की मदद करते हैं, आप लोगों के साथ हुस्न सुलूक करते हैं, तो आपको अल्लाह जाए नहीं करेगा। तो इससे पता ये लगा कि अगर कोई शख्स मेहमानों का इकराम करता है, गरीबों की मदद करता है, बेवाओं की मदद करता है और रिश्ते नातों को तोड़ता है, जोड़ता नहीं है, तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर अपनी रहमतें नाजिल करता है, वो इंसान हलाक और बर्बाद नहीं होगा, वो इंसान जाय नहीं होगा। और ये हदीस में भी मौजूद है कि जो इंसान इन खुसूसियात का हामिल हो, गरीबों की मदद करना, रिश्ते नातों को निभाना, अल्लाह की खास मदद ऐसे इंसान पर होती है, अल्लाह की खास मदद ऐसे इंसान पर होती है। अब हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने शौहर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा वरका इब्न नौफल के पास लेकर गई। किसके पास? वरका इब्न नौफल। ये इंजील के और तौरात के बड़े आलिम थे, जैसे कि कुरान पाक है ऐसे ही चार बड़ी आसमानी किताबें हैं, तौरात, इंजील, जबूर, कुरान पाक। यूं तो अल्लाह ताला ने कई किताबें नाजिल करी, छोटे छोटे सहीफे नाजिल हुए, 100 से ज्यादा उनकी तादाद है, 113, 114 इस तरह की तादाद है, लेकिन चार बड़ी आसमानी किताबें हैं, चार बड़ी आसमानी किताबें हैं, तौरात, इंजील, जबूर, कुरान पाक। तो वो जो वरका इब्न नौफल थे वो ईसाई मजहब को फॉलो करते थे और ईसाइयों के बड़े आलिम थे, लेकिन उन्होंने तौरात भी पढ़ रखी थी, इंजील भी पढ़ रखी थी और उसमें नबी अलैहिस्सलाम की सारी निशानियां तौरात के अंदर, इंजील के अंदर, जबूर के अंदर मौजूद थी और इतनी वाज़ह तरीके से मौजूद थी कि कुरान पाक ने उसको बयान किया है, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यअरिफूनहु कमा यअरिफून अबनाअहुम। कुरान देखिए क्या कहता है कि ये अहले किताब जो है, ये जो अहले किताब है यानी ईसाई, यहूदी, ये अहले किताब कहलाते हैं, क्योंकि इनको किताब दी गई थी। ईसाइयों के पास कौन सी किताब थी? इंजील। यहूदियों के पास कौन सी किताब थी? तौरात, जैसे हमारे पास कुरान पाक है। तो ये लोग भी अहले किताब हैं। तो अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है ये जो अहले किताब हैं, ये जो ईसाई और यहूदी हैं, ये अल्लाह के नबी को ऐसे पहचानते हैं जैसा कि इंसान अपने बेटों को पहचानता है। क्या कहा कुरान ने? अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यअरिफूना कमा यअरिफूना अबनाअहुम, कि ये ऐसे पहचानते हैं जैसे कि इंसान अपने बेटों को पहचानता है। अब जरा इस नुक्ते पर आप गौर करें, कुरान ने ये नहीं कहा, कुरान ने ये नहीं कहा कि जिस तरीके से बेटा अपने बाप को पहचानता है उसमें गलती हो सकती है। बेटे का अपने बाप को पहचानना, क्यों? बच्चा पैदा हुआ, अब पैदा होने के बाद समझदार हुआ, माँ ने बता दिया ये आपके बाप है, बाप को बता दिया ये अंकल है, ये बाप है, तो बच्चा क्या है, उसको बाप पाएगा, क्योंकि उसने तो जब आंख खोली तो जो बंदा मौजूद था उसको बाप पाया। लेकिन एक बाप अपने बेटे को फौरन पहचान लेगा, चाहे वो बच्चा 10-20 साल के बाद बिछड़कर भी मिले, क्योंकि जब वो बच्चा पैदा होता है मादरजात नंगा होता है, उसकी सारी चीजें दहन में होती है, इसके जिस्म पे कहां पर तिल है, कहां पर निशान है, कहां पर उंगली मोटी है, कहां पतली है, कहां कैसा मामला, पूरी चीजें जहन में होती है। यानी एक बाप अपने बेटे को पहचानने में ताखिर नहीं करेगा, चाहे उससे 20 साल 30 साल जुदा कर दिया जाए, फौरन उस बच्चे को पहचान लेगा, कहे भाई इसके क्या है, कमर में देखो तिल होगा, इसके यहां पर ऐसी चीज होगी, फौरन इंसान पहचान लेगा। लेकिन एक बेटा अपने बाप को पहचानने में गलती कर सकता है, लेकिन बाप अपने बेटे के पहचानने में गलती नहीं कर सकता है। इसी वजह से अल्लाह ताला ने कहा, यानी ये यहूदी और ये ईसाई अल्लाह के नबी को इतनी वाज़ह तरीके से पहचानते हैं जिस तरीके से इंसान अपनी औलाद को पहचानता है, ये अल्लाह ने कहा। यानी क्यों? अल्लाह ताला ने तौरात के अंदर, इंजील के अंदर इतनी वाज़ह अलामतें दे दी थी, आपका नाम, आपकी वालिदा का नाम, आपका शहर, आपका पूरा हुलिया, कि आपके बाल ऐसे होंगे, आपके आपकी चाल ऐसी होगी, आपकी गुफ्तार ऐसी होगी, आपकी आदतें ऐसी होंगी, हत्ता के आपके जो साथी हैं अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, इनका तस्करा भी तौरात के अंदर मौजूद था कि आपके ये लोग दोस्त होंगे, आप मक्कतुल मुकर्रमा पैदा होंगे, फुला खानदान के होंगे, मदीने की तरफ हिजरत करेंगे, अपनी कौम के लोग सताएंगे। यानी इतनी वाज़े अलामतें दे दी थी कि जिसका झुठलाना बिल्कुल क्या था, नामुमकिन था, लेकिन इसके बावजूद भी यहूद ने अल्लाह के नबी को झुठलाया सिर्फ हसद की वजह से, क्योंकि वो चाहते थे कि आखिरी उनके दिल की ख्वाहिश थी, ये आखिरी पैगंबर बनु इस्माइल में क्यों आए हैं, बनु इसहाक में आने चाहिए थे, हमारी नस्ल में आने चाहिए थे। तो खैर, वरका इब्न नौफल के पास हजरत खदीजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गई और पूरा माजरा, पूरा वाकया बयान किया कि ये मेरे शौहर हैं, इस तरीके से इनके साथ ये वाकया पेश आया है, एक फरिश्ता इनके पास इस तरीके से आया है। तो वरका इब्न नौफल ने कहा कि मुबारक हो,
वरका इब्ने नौफल ने कहा मुबारक हो ए बेटी खदीजा, मुबारक हो, ये तुम्हारे शौहर वक्त नबी बन चुके हैं और मैं इनके अंदर वो तमाम अलामतें पा रहा हूं जो आखिरी पैगंबर की अलामतें मैंने तौरेत में इंजील में पढ़ी हैं। और तुम खुशनसीब औरत हो कि इमामुल अंबिया की तुम बीवी हो, इमामुल अंबिया की, पैगंबर आखिरुज़्ज़मा की तुम बीवी हो और वो तुम पहली खातून हो कि जिसने नबुव्वत मिलने के बाद इनको सबसे पहली मर्तबा तुमने ज़ियारत करी है, वो खातून तुम हो। घबराने की जरूरत नहीं है, ये पैगंबर आखिरुज़्ज़मा है, ये फरिश्ता जो इनके पास आया है यही फरिश्ता हजरत ईसा के पास आता था, यही फरिश्ता हजरत मूसा के पास आता था अल्लाह के पैगाम को लेकर, ये घबराने की बात नहीं है। अब वरका इब्न नौफल ने खुशी का पैगाम सुनाया, फिर वरका इब्न नौफल ने गर्दन नीची कर ली और उदास हो गए और ये कहने लगे कि एक वक्त ऐसा आएगा मोहम्मद, तुम्हें तुम्हारी कौम के लोग मदीने से निकालेंगे, तुम्हें सताएंगे, तुम्हारे ऊपर जुल्म करेंगे। अल्लाह के नबी को बड़ा ताज्जुब हुआ, मेरी कौम के लोग मुझे सताएंगे, मुझे मारेंगे, मुझे मक्के से भगाएंगे। बोले हाँ ऐसा ही होगा, हर नबी के साथ ये हुआ है कि जब नबी हक की दावत लेकर उठता है और अल्लाह के कलीमे को बुलंद करता है और हक की दावत को आम करता है और ये कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई अल्लाह के सिवा माबूद नहीं है, जब वो ये ऐलान करता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, तो उस वक्त की जो बातिल ताकतें होती हैं, जो उस वक्त के वो लोग होते हैं जो गलत अकीदों में घिरे हुए होते हैं, वो लोग मुखालफत करते हैं। और ये कोई नई बात नहीं है, ये कोई नई बात नहीं है, ये हर नबी के साथ हुआ है, इनके साथ भी ऐसा होगा। अगर मैं जिंदा रहा, अगर मैं जिंदा रहा तो फिर मैं इनका साथ दूंगा, और अगर मैं मर गया तो फिर अलग मामला है। और ऐसा ही हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली तो सबसे पहले हजरत खदीजा ईमान लाई औरतों में, और इसी तरीके से मर्दों में जो सबसे पहले ईमान लाए हैं वो हजरत अबू बकर सिद्दीक, क्योंकि हजरत अबू बकर सिद्दीक नबूवत के मिलने से पहले भी अल्लाह के नबी के दोस्त थे, अच्छे दोस्त थे, अच्छी फ्रेंडशिप थी। तो जैसे ही इनको अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं नबी बन चुका हूं बिला चूमो चरा, उन्होंने कहा कि जी मैंने एक्सेप्ट किया, मैंने माना। उनका लकब जो सिद्दीक पड़ा है और उनका लकब जो है सच्चा जो लकब पड़ा है वो इसी वजह से पड़ा है कि उन्होंने सबसे पहले नबी अलैहिस्सलाम की तस्दीक की। जब वाकई मेराज हुआ था, जब भी सिद्दीक अकबर ने सबसे पहले कहा था कि अगर मेरे नबी ये कह रहे हैं, मोहम्मद ये कह रहे हैं कि मैं रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, मस्जिद अक्सा से अल्लाह से मुलाकात करके आया हूं, अगर मोहम्मद ये बात कह रहे हैं तो बिल्कुल सच कह रहे हैं, झूठ नहीं बोल सकते, क्योंकि मोहम्मद सच्चे हैं, मोहम्मद झूठे नहीं है। हजरत अबू बकर ने सबसे पहले तस्दीक की मर्दों में, बच्चों में सबसे पहले ईमान कौन लेकर आया, हजरत अली, और औरतों में सबसे पहले ईमान कौन लाए, हजरत खदीजा। ये लोग वो खुशनसीब लोग हैं। फिर हजरत अबू बकर, क्योंकि मक्के के एक रईस इंसान थे, मक्के के एक बाइज्जत इंसान थे, उनकी दावत पर हजरत उस्मान, हजरत जुबैर, हजरत तलहा और कई सारे लोग, उनकी दावत पर तकरीबन 20-30 लोग हजरत अबू बकर की दावत पर ईमान में दाखिल हुए। और अभी अल्लाह ताला की तरफ से यह हुक्म था कि तबलीग जो करनी है, जो लोगों को दीन की दावत पहुंचानी है, जो गैर मुस्लिमों को ईमान की दावत देनी है, वो कैसे देनी है, खामोशी के साथ देनी है, खामोशी के साथ देनी है। अच्छा देखिए, तबलीग इसमें जरा बड़ी वजाहत में कर दूं, जो मौजूदा तबलीग है ये वो तबलीग नहीं है। हमारे वहां बाज लोग ये धोखा, उनको ये धोखा हो गया, ये जो मुरव्वजा तबलीग है ये वो तबलीग नहीं है। ये लोग बाज लोग क्या कहते हैं कि भाई देखो नबियों वाला काम है, ये काम नबियों वाला काम नहीं है, ये काम नबियों वाला काम नहीं है। एक इस्लाह का काम है, खैर का काम है, अच्छा काम है, इससे इनकार नहीं है। एक खैर का काम है, अच्छा काम है, इससे इनकार नहीं है। लेकिन ये वो तबलीग नहीं है जो तबलीग नबी अलैहिस्सलाम ने की है, जो तबलीग नबी अलैहिस्सलाम ने की है। क्यों? उसकी वजह ये जो तबलीग का काम है 1926 में शुरू हुआ है। कब शुरू हुआ है? 1926 में। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दावत थी वो 14 साल पहले आई थी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत क्या थी? गैर मुस्लिमों में थी। नबी अलैहिस्सलाम ने जो दावत दी है किसको दी है? गैर मुस्लिमों को दावत दी है। तो वो तबलीग थी, इस्लाह का काम है। ये क्या है? ये तबलीग नहीं है, ये इस्लाह का काम है। जो असली तबलीग है वो है गैर मुस्लिमों को ईमान की दावत देना। अब बाज लोग ये कहते हैं, अगर उनको ये बात समझाओ तो बड़ी शिद्दत पर उतारू हो जाते हैं। वो कहते हैं भैया पहले अपने लोगों को सही कर लो, पहले अपने लोगों को सही कर लो, गैरों को बाद में दावत देंगे। तो अच्छा ये बताइए, एक तरफ वो मुसलमान है, एक तरफ वो मुसलमान है कि जिसने कलिमा तो पढ़ा है लेकिन नमाज नहीं पढ़ता, वो जन्नत में जाएगा। ये आपका ईमान है, मेरा भी ईमान है। मन قال لا اله الا الله دخل الجنه, ये मेरे नबी ने इरशाद फरमाया कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया वो कहां जाएगा?
जन्नत में जाएगा, और एक तरफ वो बंदा जिसने कलिमा ही नहीं पढ़ा है। तो अब बताइए किसको आग से बचाना जरूरी है, इस वाले को या उस वाले को? एक तो डायरेक्ट आग में जाएगा, आपके पड़ोस में सुनील रहता है, आपने कभी उससे नहीं कहा भाई एक अल्लाह को मान लो, एक अल्लाह को मान लो, कभी नहीं कहा, तो डायरेक्ट जहन्नम में जाएगा। और एक बंदा वो है जो आपके बराबर फैजान रहता है, उसने कलिमा पढ़ा है, नमाज नहीं पढ़ता या कुछ उसके अमल में कोताही, लेकिन मेरा यकीन है और मेरे नबी का फरमान है जन्नत में जाएगा। और नबी को जो फिक्र थी वो ये फिक्र थी किसी तरीके से आग से बचने वाले बन जाए। जो कहते हैं कि अभी बाजार औकाज में जाके नबी ने पत्थर कहा है, एक एक घर पे 70-70 मरतबा गए, तो काफिरों के घर पे गए, मुसलमान के घर पे नहीं गए, काफिरों के घर पे गए। क्यों? नबी को फिक्र थी कि हर हर शख्स जहन्नम से बचने वाला बच जाए, बन जाए, हर शख्स जहन्नम से बचने वाला बन जाए, कोई भी शख्स ऐसा ना रहे जो जहन्नम में जाए। क्योंकि नबी क्या थे? नबी रहमत थे। नबी क्या थे? नबी रहमत थे। अब खुलासा ये निकलेगा कि कुछ लोग ऐसे भी होने चाहिए जो गैर मुस्लिमों में भी ईमान की दावत दें, कुछ लोग ऐसे होने चाहिए जो अपने लोगों को सही रास्ते पर लाएं। लेकिन ये कहना कि बस यही दीन का काम है, यही सबसे अच्छा काम है, यही सबसे बेहतर काम है, ये सरासर जहालत है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इसके अलावा दीन के बहुत सारे काम है। और बाज लोग जो मुतशद्दिद होते हैं, बस उनके आगे तो तबलीग के अलावा कोई काम है ही नहीं, वो समझते बस यही दीन का काम है, इसके अलावा कोई काम ही नहीं है। जबकि मेरे नबी ने क्या इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। ये मेरे नबी ने इरशाद फरमाया कि सबसे बेहतरीन काम दुनिया में जो है वो कुरान को सीखना और सिखाना, इससे बेहतरीन काम पूरी दुनिया के अंदर कोई नहीं है। अब अगर कोई शख्स ये कहे कि भाई तबलीग का काम सबसे आला है, ये बिल्कुल गलत है। तबलीग का काम गलत नहीं है, मैं इससे इनकार नहीं कर रहा हूं, कभी आप जाकर चर्चा करने लगे तबलीग का काम करिए, लेकिन उसमें क्या है, गुड मूड मत कीजिए, उसको क्या सबसे ऊपर मत रखिए, ये भी एक दीन का काम है। लेकिन सबसे आला काम क्या है, याद रखेंगे सबसे आला काम क्या है, बताइए क्या है? कुरान को सीखना। यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह मैं नहीं कह रहा हूं, कभी आप मैं कह रहा हूं, मेरे नबी कह रहे हैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, बिल्कुल सही दर्जे की रिवायत है, बुखारी शरीफ की रिवायत है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है, सबसे अच्छा इंसान वो है। खैरुकुम का तर्जमा करवा लेना किसी आलिम से, खैरुकुम सबसे अच्छा, जैसे कहते ना सबसे, एक होता अच्छा, एक होता सबसे अच्छा, एक होता अच्छा भाई डॉक्टर साहब बहुत अच्छे हैं, एक होता डॉक्टर साहब सबसे अच्छे हैं, मतलब इससे बेहतर कोई नहीं है। तो अल्लाह के नबी ने कहा ना, अल्लाह के नबी ने यह नहीं कहा कि कुरान सीखना अच्छा काम है, सबसे अच्छा काम क्या है, कुरान को सीखना और सिखाना, बाद में और बाकी का काम है। तो इसलिए जो चीज जिस दर्जे की हो उसको उसी दर्जे में रखना चाहिए। तो इसलिए मैं कहा करता हूं जिस चीज का जो दर्जा उसको दिया जाए, कुरान को सीखना और कुरान को सिखाना यह सबसे आला काम है, इससे आला काम दुनिया के अंदर कोई नहीं है। उसके बाद बेशुमार काम है, इमामत, दरसो तदरीस, खिताबत, गरीबों की मदद करना, दावत व तबलीग का काम करना, ये भी एक काम है। अब दावत व तबलीग में दो शोबे हैं, एक शोबा वो है कि जो अपने लोगों को बुला रहा है दीन की तरफ, एक शोबा वो है जो गैर मुस्लिमों को बुला रहा है। असली दावत का काम वही है जो नबी अलैहिस्सलाम ने किया, सहाबा ने किया, जिसके लिए पत्थर खाए हैं। और आप उसे करके देखें, पत्थर भी पड़ेंगे, पत्थर भी पड़ेंगे, गालियां भी मिलेंगी, गालियां मिलेंगी, यहां तो भैया क्या बिरयानी कौर मिल जाते हैं, वहां भैया पत्थर भी मिलेंगे। आप अपने महल्ले के गैर मुस्लिमों को इकट्ठा करके उनको दावत दीजिए कि एक अल्लाह को मानो, जैसे नबी ने कहा था ए ला इलाहा इल्लल्लाह, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक की आयात नाजिल हुई तो नबी अलैहिस्सलाम को पहले हुक्म यह था कि आप क्या है, चुपके चुपके तबलीग कीजिए। अभी आम ऑर्डर नहीं था, लेकिन फिर अल्लाह ताला का ऑर्डर आया, वह अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन, ए नबी खुल्लम खुल्ला तबलीग कीजिए, खुल्लम खुल्ला लोगों को ईमान की दावत दीजिए। नबी अलैहिस्सलाम सफा पहाड़ी पर चढ़ गए और तमाम मक्के के लोगों को आवाज दी, तमाम मक्के के लोग इकट्ठा हो गए और नबी ने यह कहा कि ऐ लोगों, अगर मैं ये कहूं कि इस पहाड़ी के पीछे एक लश्कर खड़ा है और तुम पर हमला करने वाला है, क्या मेरी इस बात को सच्चा मानोगे? तो तमाम मक्के के लोगों ने कहा कि हम आपकी बात को 100% सच्चा मानेंगे, क्योंकि आप सच्चे हैं, कभी झूठ नहीं बोलते हैं। फिर अल्लाह के नबी ने कहा ऐ लोगों, मैं ये कह रहा हूं कि अल्लाह को एक मान लो, ये जितने भी माबूद हैं इनकी इबादत को, इनकी पूजा को छोड़ दो। सबसे पहले अबू लहब जो आपका चचा था, उसने उठाया और एक क्या है कोई चीज फेंक के आपके मारी और आपके हाथ पर आकर लगी और ये कहा तब्बल्लका या मोहम्मद अलिहादा जमातना, ए मोहम्मद तुम्हारे हाथ टूट जाए, क्या तुमने हमें इसलिए जमा किया था, हमारे माबूदों को बुरा कहने के लिए जमा किया था? तो देखिए जब नबी ने हक की दावत दी तो नबी को भी पत्थर खाने पड़े, नबी को भी पत्थर खाने पड़े। तो आप ये काम करिए, फिर मैं कहूंगा नबी वाला काम है, फिर मैं कहूंगा ये नबी वाला काम है, उससे पहले मैं इस काम को तो नबी वाला काम नहीं कहूंगा। हाँ ये कहूंगा ये भी दीन का काम है,
मैं इससे इनकार नहीं करूंगा, ये भी दीन का काम है, लेकिन नबियों वाला काम वो है जो अल्लाह के नबी ने किया, जो सहाबा ने किया, और उसकी वजह से उन्होंने पत्थर भी खाए, उसकी वजह से उन्होंने पत्थर भी खाए और खुद नबी ने भी पत्थर खाए। तो इसलिए जिस चीज का जो मकाम हो उस चीज को मकाम देना चाहिए, ये मेरे नबी की तालीम है, ये कुरान की तालीम है। इफरात और तफरीद, किसी चीज को बढ़ाना और किसी चीज को घटाना, ये दीन से खारिज बातें हैं, दीन से खारिज बातें हैं। किसी चीज को घटाना ये भी जायज नहीं, किसी चीज को बढ़ाना ये भी जायज नहीं। तो इसलिए जिस चीज का जो मकाम हो उस चीज को उसी मकाम पर रखा जाए। तो खैर, बात ये चल रही थी कि नबी अलैहिस्सलाम ने दीन की दावत को आगे पहुंचाना शुरू कर दिया, तबलीग का काम शुरू कर दिया, लेकिन चुपके चुपके शुरू किया। और कहां शुरू किया? एक आपने घर बनाया, एक सहाबी थे अरकम नाम के, उनके घर पर छोटा सा एक मदरसा कायम किया, वहां पर नबी अलैहिस्सलाम लोगों को बुलाते थे और दीन की दावत को पेश करते थे। इस्लाम का यूं कह लीजिए सबसे पहला मदरसा, इस्लाम की सबसे पहली यूनिवर्सिटी मक्के में कायम हुई थी हजरत अरकम के घर पर, जिसको कहा जाता है दारे अरकम। क्या कहा जाता है? दारे अरकम, अरकम का घर, अरकम का घर। यहां से तबलीग का काम हुआ करता था, गैर मुस्लिमों को ईमान की दावत दी जाती थी। इस इंशाल्लाह यहां से आगे बयान किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।